brought to you by YourQuote, an app that makes you write and perform. अनजान था मैं इस बात से कि लिख रहा है वो कुछ खास इस रात से, वो मतलब खुदा। तो अनजान था मैं इस बात से कि लिख रहा है वो कुछ खास इस रात से, बरसों पहले हुई चंद मुलाकात को गल रहा है वो रिश्तों के एहसास में। बरसों पहले हुई चंद पलों की मुलाकात को गल रहा है वो रिश्तों के एहसास में। और बातें घड़ी दो घड़ी कुछ यूं बढ़ती रही, बातें घड़ी दो घड़ी कुछ यूं बढ़ती रही, कुछ उसने कही कुछ मैंने, कुछ उसने कही कुछ मैंने। तो बातें घड़ी दो घड़ी कुछ यूं बढ़ती रही, कुछ हमने कही कुछ वो पढ़ती रही। ठीक, जब उन बातों में ना कोई फरेब ना बनावट थी, उन बातों में ना कोई फरेब ना बनावट थी, बस दिलों से निकली लफ्जों की सजावट थी। अनजान थे दोनों इस बात से कि खौफ ज्यादा होने वाले हैं हम दोनों इस रात से। होता ये ना, कभी कोई रिश्ते जो होते हैं उनके मायने होते हैं, दायरे होते हैं। हर रिश्ते में आप एंट्री नहीं मार सकते हो, ठीक है, हर रिश्ते में आप एंट्री नहीं होते। मतलब इसका अगर दो लाइन कहें तो ये कि मुकम्मल इसका हकदार था वो मेरे, मुकम्मल इसका हकदार था वो मेरे, महज एक सिंदूर से किरदार बनकर रह गया। समझ गए होंगे आप लोग कि बस हर एक इसमें एंट्री नहीं कर सकते हम लोग जोन में। तो था कि अनजान थे हम दोनों इस बात से कि खौफ ज्यादा होने वाले हैं हम दोनों ही इस रात से। बढ़ती बातों ने गहरी रात का दामन पकड़ लिया था, बढ़ती बातों ने गहरी रात का दामन पकड़ लिया था, और मैंने भी उसका दामन कस कर जकड़ लिया था। प्रेम और प्यार की चौखट से होकर गुजरी ये बातें, प्रेम और प्यार की चौखट से होकर गुजरी ये बातें, रूह और जिस्मों तक पहुंच चुकी थी, रूह और जिस्मों तक पहुंच चुकी थी। शायद हम बढ़ चुके थे बहुत आगे और अचानक वो चौंक चुकी थी, कि शायद हम बढ़ चुके थे बहुत आगे और अचानक वो चौंक चुकी थी। फिर रुककर उसने मुझे बस जाने को कह दिया, फिर रुककर उसने मुझे बस जाने को कह दिया। मुझे लगा कि उसने और पास आने को कह दिया, मुझे लगा कि उसने और पास आने को कह दिया। हर बार वो मुझे अपनी मजबूरियां दिखाती रही, बंधी हूं मैं एक बंधन में ये भी बताती रही। हर बार वो मुझे अपनी मजबूरियां दिखाती रही, बंधी हूं मैं एक बंधन में ये भी बताती रही। उसको बिखरता देख मैं कुछ डर सा गया था। एक्चुअली जब आप किसी केयर करते ना तो थोड़ी सी मतलब होता है कि नहीं नहीं भाई तुम अगर ऐसे हो तो ठीक है ना। तो उसको बिखरता देख मैं कुछ डर सा गया था, कुछ पलों के लिए सही मैं कुछ थम सा गया था। उसको बिखरता देख मैं कुछ डर सा गया था, कुछ पलों के लिए ही सही मैं कुछ थम सा गया था। फिर आंचल में उसके खोकर, फिर आंचल में उसके खोकर मैं उसे घंटों समझाता रहा। उसकी पाक सीरत को उसे ही अपने लफ्जों के आईने में दिखाता रहा, उसकी पाक सीरत को उसे ही अपने लफ्जों के आईने में दिखाता रहा। होता क्या है ना कि जब आप किसी से कहो कि नहीं नहीं भाई तुम ठीक हो, अपनी जगह ठीक हो, लेकिन उसे मतलब भरोसा नहीं होता, वो सोचता कि हम गलत कर रहे हैं। ठीक है, तो इस पर दो लाइनें हैं कि दागदार है उनका चरित्र, कि दागदार है उनका चरित्र, ये शंका उनको हो गई थी। दागदार है उनका चरित्र, ये शंका उनको हो गई थी। तवायफें छूकर जिनकी रज, रज बोले तो मिट्टी पैरों की, तो तवायफें छूकर जिनकी रज ताम्र गंगा हो गई थी। ठीक है, तो इस बात पे उस था कि उसकी पाक सीरत को उसे ही अपने लफ्जों के आईने में दिखाता रहा। पर हर पल टूट कर खुद से संभल रही थी वो, आने वाले कल से शायद बहुत डर रही थी वो, आने वाले कल से शायद बहुत डर रही थी वो। उसने बताया कि वे चाहे भी तो मेरी हो नहीं सकती, वह चाहे भी तो मेरी हो नहीं सकती, सिवाय दुख के मुझे कुछ दे नहीं सकती। उस पल को लगा कि उसके होठों को दबा बस खुद से जोड़ लूँ मैं, उस पल को लगा कि उसके होठों को दबा बस खुद से जोड़ लूँ मैं, और है वो केवल पाक ये बात उसकी सांसों में घोल दूँ मैं, और है वो केवल पाक ये बात उसकी सांसों में घोल दूँ मैं। पर जज्बातों को रोके रखना ही मैंने मुनासिब समझा, पर जज्बातों को रोके रखना ही मैंने मुनासिब समझा, उस शख्स को वक्त के हालात पर छोड़ना ही वाजिब समझा, उस शख्स को वक्त के हालात पर छोड़ना ही मैंने वाजिब समझा। वो रात जिंदा रहेगी हर पल मेरे ख्वाबों में, वो रात जिंदा रहेगी हर पल मेरे ख्वाबों में, पर जिक्र कभी ना कर सकूंगा उसका जज्बातों में, पर जिक्र कभी ना कर सकूंगा उसका जज्बातों में। ना चाहते हुए भी मैं उसे उसी वक्त छोड़ चुका था, ना चाहते हुए भी मैं उससे उसी वक्त छोड़ चुका था। याद थी वह हर पल मुझे, पर मैं उसे भूल चुका था, याद थी वह हर पल मुझे, पर मैं उसे भूल चुका था। अनजान था मैं इस बात से कि लिख रहा है वो कुछ खास इस रात से।